Dear students, good morning everyone. Today I am going to discuss about the type of the integral again, and here I am discuss about type 4. Already we have discussed about type 1, type 2 and type 3, and again this is type 4. So I am giving more focus on type, because if you know the type, then it will be very easy to understand and solving the problem, okay. So remember all the type, because it is useful, okay. In indefinite part, this particular types are not there, but when you go to the definite integral, this type of integral is required, okay. So what is the type 4? There are three integrals I have written. The integral is what? Dx by a plus b cos x. In the last class, that integral of the type a plus b cos square x. Here a plus b cos x, a plus b sin x, and another is what? A plus b sin x plus c cos x. What is a, b, c? These are real numbers, okay. These are constant, and you can say these are real numbers, okay. Now what is the working rule for this type of integral? The working rule is write cos x in terms of tan. What is the formula? This is what? 1 minus tan square x by 2 by 1 plus tan square x by 2, and sin x is equal to what? Sin x is equal to what? We know a formula, 2 tan x by 2 divided by 1 plus tan square x by 2, okay. This is the first step. You have to express cos x and sin x in terms of tan x. You know a formula, cos 2x is equal to what? 1 minus tan square x by 1 plus tan square x. And what is sin 2x? 2 tan x by 1 plus tan square x. Since there is a x, its half is what? X by 2. Since there is an x, then the angle, half of the angle is what? X by 2. So basically I have used this formula. So using this formula, what happened? You have to convert the integral in terms of what? Tan. In terms of what? Tan. And very, very important is that 1 plus tan square x by 2 is what? Sec square x by 2. And this is also sec square x by 2. So, aap jab isko replace karenge, to LCM lene ke baad 1 plus tan square x by 2 kya hoga? Numerator mein jayega. It will be converted into numerator, and which can be written as sec square x by 2. After writing cos x and sin x in terms of tan, what is the next step? This is number one. Number two step is putting tan x by 2 equal to what? Z. And after putting tan x by 2 equal to z, if you derive it, it is what? Sec square x by 2. And since the coefficient of x is half, you know what is the derivative of tan mx? M into sec square mx. So what is m? M is half. Or you can apply chain rule, okay. Tan x by 2 ka derivative sec square x by 2 hoga, phir x by 2 ka derivative kya hoga? Half hoga, theek hai. Is equal to what? Dz. D into dx is equal to what? Dz. Finally, what you get? Sec square x by 2 dx is equal to what? Ye 2 half idhar jayega, to 2 into dz, theek hai. This is the rule. First you write cos x and sin x in terms of what? Tan, and putting tan x by 2 equal to z. That is the simple step you have to follow, and you can solve such type of integral. So let us start a few questions, solve few questions, then it will be very good, and it will be very easy to understand for you, okay. So remember that you have to write cos x in terms of tan, and you know the formula for how to express cos in terms of tan. So use this formula, remember this too, and use this particular concept, okay. So let us start with one questions of each type. So first question is, integration dx divided by 3 plus
2 cos x. This is the integral I have chosen. Okay. Now what is the first step? First step is in integration you have to replace cos x by cos x in terms of what? 10. 3 plus 2 into 10 cos x can be written as 1 minus 10 square x by 2 divided by 1 plus 10 square x by 2. Okay. This is the integral. If you take LCM, LCM lene ke baad kya hoga? 1 plus 10 square x by 2 will be the LCM. And finally, ये 1 plus 10 square x by 2 LCM लेने के बाद नीचे होगा वो ऊपर जाएगा तो 1 plus 10 square x by 2 into dx. I am doing directly 3 into LCM लेने के बाद क्या होगा 3 into this 3 plus 3 10 square x by 2 plus 2 into this 2 minus 2 10 square x by 2 after taking LCM. I hope you understand. वो तो एलसीएम लेने के बाद नीचे क्या होगा 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स बाई टू होगा वो ऊपर जाएगा ठीक है 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स बाई टू इज इक्वल टू व्हाट सेक स्क्वायर एक्स बाई टू व्हिच इज इक्वल टू व्हाट इंटीग्रेशन व्हाट सेक स्क्वायर एक्स बाई टू डी एक्स एंड नीचे क्या होगा थोड़ा सा अरेंजमेंट करो 3 प्लस 2 5 एंड 3 टेन स्क्वायर एक्स बाई टू माइनस 2 टेन स्क्वायर टू इज इक्वल व्हाट टेन स्क्वायर एक्स बाई टू. Now you can substitute 10x by 2 equal to what jat. Substitution karo site mein 10x by 2 equal to z. To isme kya milta hai? Sec square x by 2 dx is equal to 2 dz. Yes, just I have done it in the working rule, okay? Now sec square x by 2 dx is equal to what 2? 2 dz likho. And it can be written as 5 plus z square. Okay. 2 bahar ayagi. Integral kya ho jayega? Root 5 whole square plus z square. So very simple integral. It is your standard integral. Okay. And this integral is of which type? This is the type integration dx by what? X square plus a square type. Okay. And what is a? A is equal to what? 5 and x is equal to what? Z. So 1 by a 10 inverse. X by a. So use this here. 1 by a means root 5 10 inverse z by root 5. Okay. And finally you have to write a constant c and it can be calculate it becomes root 5 and replacing what 10 z by what z is what you have taken 10 x by 2. Okay. 10 x by 2 by root 5. Plus C. So this is the final answer. Okay. So not very tough questions. See, you understand the rule. Very, very important is that which type is the integral and what working rule you are going to apply. If you remember all these things, then that will be very easy. So my suggestion is that all the list of type integral should be in a particular copy in a page and with their working rule you have to pass in front of your study table. So that you regularly see and remember this. Okay. So this is the final answer. So next I am going to solve another type of integral, that is second type, that is second integral. So suppose that integral is what question is integration what dx by what 1 plus 2 sin x. Okay. 1 plus 2 sin x. Okay. Any integral you can. I have chosen one particular integral. You have gone through a different type of integral. So what is the working rule? Your working rule is what? Dx by 1 plus sine can be written as in terms of tan is 2 tan x by 2 divided by 1 plus 10 square x by 2. Yaad rakhna jo niche 1 plus 10 square x by 2 hota wo upar jayega LCM ke baad. Ye yaad rakh lo. तो इसको एलसीएम लेने के बाद ऊपर में 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स बाई टू होगा व्हिच इज इक्वल टू व्हाट सेक स्क्वायर एक्स बाई टू डी एक्स. एलसीएम लेने के बाद 1 के साथ ये मल्टीप्लाई होगा 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स बाई टू प्लस 2 इंटू 2. एलसीएम लेने के बाद 4 टेन स्क्वायर एक्स बाई टू. ओके अंडरस्टूड. And then you use the substitution method, take 10x by 2 is equal to z.
take 10x by 2 equal to what? Z. So thoda sa arrangement kare, 10x by 2 equal to, let 10x by 2 equal to what? Z. Iska integral to pata hai, sec square x by 2 dx is equal to what? 2 dz. Itna practice karo ke बिना सोच के पेन आपका इंस्ट्रक्शन पेन देगा कि 10x by 2 का डेरिवेटिव क्या है, ऑटोमेटिकली sec square x by 2 dx is equal to 2 dz. ओके, इतना एक्सपर्ट हो जाओ, इतना प्रैक्टिस करो. तो ये इंटीग्रल क्या होगा, 2 dz, एंड नीचे क्या होगा, 1 प्लस, आई एम सॉरी हियर, यस नॉट, दिस इज नॉट, दैट इज कॉल व्हाट, 10 स्क्वायर. ओके, फाइनली व्हाट हैपन, 1 प्लस जेड स्क्वायर प्लस 4 जेड, 2 बाहर आ जाएगी, तो इंटीग्रल क्या होगा, डी जेड बाई जेड स्क्वायर प्लस 4 जेड प्लस 1. नाउ सी दिस इंटीग्रल, ये इंटीग्रल कौन सा टाइप है आप लोगों को पता है, ये इंटीग्रल ऑफ फर्स्ट टाइप, 1 बाई क्वाड्रेटिक, न्यूमरेटर 1 एंड डिनोमिनेटर इज व्हाट, क्वाड्रेटिक. सो इन सच केसेस what is your aim, what is your aim to do, your aim is to express this denominator in terms of sum of perfect square or difference of perfect square, to usko perfect square mein convert kare. Remember that z square ka coefficient kya hona chahiye, 1 hai, idhar to 1 hai, agar nahi hai to common lena, coefficient ko common leke baad mein kar lena, theek hai. So z square plus 2 into z into 2 plus 2 square plus 1, आपने कितना एक्स्ट्रा लिख लिया, 2 स्क्वायर, 4 एक्स्ट्रा लिख लिया, उसको माइनस करो, ठीक है. फाइनली क्या होगा, वहाँ से वहाँ तक क्या होगा, जेड प्लस 2 होल स्क्वायर प्लस 1 माइनस 4 मीन्स व्हाट, माइनस, माइनस 3 मीन्स रूट 3 होल स्क्वायर. ओके, सो फाइनल इंटीग्रल बिकम्स व्हाट, इंटीग्रेशन व्हाट, डी जेड बाई व्हाट, जेड स्क्वायर मीन्स जेड प्लस 2 होल स्क्वायर प्ला माइनस रूट 3 होल स्क्वायर, ठीक है, हो गया. तो ये इंटीग्रल कौन सा टाइप है, ये इंटीग्रल का टाइप है इंटीग्रेशन डी एक्स बाई व्हाट, एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर. तो उसका आंसर क्या है आप लोगों को पता है, आंसर क्या है, उस रिजल्ट क्या है इस इंटीग्रल का, 1 बाई ट्वाइस ए लॉग मॉडुलस एक्स माइनस ए डिवाइड बाई एक्स प्लस ए. मैं एवरी टाइम प्रॉब्लम जब सॉल्व कर रहा हूँ तो फार्मूला को एक बार लिख रहा हूँ और आप लोगों को दिमाग में डालने की कोशिश कर रहा हूँ. तो ऐसे आप बार बार प्रॉब्लम में यूज़ करेंगे तो ये फार्मूला याद आ जाएगी. तो कंपेयर विथ योर इंटीग्रल, दिस एक्स इज इक्वल टू जेड प्लस 2 एंड ए इक्वल टू वाट, रूट 3. अकॉर्डिंगली 1, 2 इज देयर, 1 बाई 2 इंटू रूट 3, ओके, 1 बाई ट्वाइस ए लॉग मॉडुलस, मॉडुलस क्या होगा, लॉग मॉडुलस व्हाट इज जेड, एक्स के जगह में जेड होगा, एक्स के जगह में जेड होगा एंड ए के जगह में रूट 3 डिवाइड बाय जेड प्लस 2 प्लस रूट 3, ओके, प्लस सी. एंड फाइनली व्हाट हैपन, यू कैंसल दिस टू टर्म एंड पुट जेड इज इक्वल टू व्हाट, 10x बाय 2. जेड के जगह में अगर 10x बाय 2 पुट किया जाए तो फाइनल आंसर आ जाएगी. तो आई एम नॉट गोइंग टू गो दिस, फाइनल आंसर क्या होगा, फाइनल आंसर होगा 1 बाई रूट 3, दैट इज लॉग मॉडुलस व्हाट इज जेड, 10x बाई 2 प्लस 2 माइनस रूट 3 डिवाइडेड बाई 10x बाई 2 प्लस 2 प्लस प्लस रूट 3, ओके, यस प्लस सी. तो दिस इज द आंसर, ओके. सो दिस टाइप ऑफ इंटीग्रल आर लिटिल इजी टाइप बट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दिस यू हैव टू नो द टाइप एंड व्हाट इज इज वर्किंग. बट रिपीटेडली आई टेल यू दैट यू हैव टू नो द टाइप एंड इट्स वर्किंग रूल. इफ यू रिमेंबर दिस देन इंटीग्रल इज वेरी इजी बिकॉज यू सी एवरी टाइम व्हाट एवर विद द इंटीग्रल यू आर गेटिंग फाइनली यू आर गेटिंग दैट सिक्स इंटीग्रल. तो वो जो सिक्स इंटीग्रल है परफेक्ट स्क्वायर, सम ऑफ परफेक्ट स्क्वायर एंड डिफरेंस ऑफ परफेक्ट स्क्वायर, 3 इंटीग्रल आर अंडर स्क्वायर रूट एंड 3 इंटीग्रल आर नॉट अंडर स्क्वायर रूट. सो वो इंटीग्रल को आप बार बार याद रखना है, ठीक है. सो एवरी टाइम इन इंटीग्रल व्हाट हैपन, वी आर डूइंग वन टाइम डिफरेंशिएशन. सो डिफरेंशिएशन में भी आप चेन रूल में भी एक्सपर्ट होना चाहिए.
तब जाके ये सारे चीज़ आप लोगों के लिए काफ़ी इजी होगा, इंटरेस्टिंग होगा और मज़ा आएगी आप लोगों को। ठीक है, ये मैथ्स इज सच ए सब्जेक्ट, इफ़ यू गिव टाइम इन दिस सब्जेक्ट प्रैक्टिस इज इट इज़ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। ओके, बिकॉज यू आर एक्टिवली इन्वॉल्व इन, वेन एवर एनी पर्सन इज़ डूइंग एनीथिंग एक्टिवली, अगर एक्टिवली इन्वॉल्व होकर काम करता है तो उसको मज़ा आता है। तो मैथ्स जो सब्जेक्ट है उसमें एवरी टाइम एवरी स्टेप यू हैव टू इन्वॉल्व एंड वहाँ से आपका एक इंटरेस्ट बढ़ेगा। ठीक है, तो इसीलिए टाइम देना बहुत इम्पॉर्टेंट है। टाइम आई एम रिपीटेडली टेल यू, इफ़ यू गिव टाइम इन मैथ्स वन डे यू विल बी वेरी वेरी एक्सपर्ट इन मैथ्स एंड मैथमेटिक्स इज अ सच सब्जेक्ट व्हिच इज रियली गिव इम्पॉर्टेंट एंड इन यू सी इन न्यू एजुकेशन पॉलिसी देयर इज़ ए वेरी इन मैथमेटिक्स इम्पॉर्टेंस हैज़ बीन गिवन। सो मैथमेटिकल स्किल शुड बी डेवलप एमोंग द स्टूडेंट्स फ्रॉम द स्कूल लेवल, सो व्हिच इज रियली मिसिंग इन आवर स्टूडेंट्स इन टूडेज स्टूडेंट्स। सो रियली आई अप्रिशिएट द गवर्नमेंट टू टेक इनिशिएटिव इन दिस रिगार्ड्स, सो द स्टूडेंट्स शुड डेवलप दैट स्किल एंड व्हिच हेल्प योर एनालिटिकल एबिलिटी एंड ऑल्सो डेवलप योर लॉजिकल थिंकिंग। ओके, सो नेक्स्ट प्रॉब्लम इज दैट इज वन क्वेश्चन आई हैव टेकन, दैट इज क्वेश्चन इज सपोज इंटीग्रेशन dx बाई सपोज 2 प्लस साइन x प्लस cos x सपोज। ओके, दिस इज द इंटीग्रल। ओके, आई एम टेकिंग सपोज 1 सिंपल इंटीग्रल। ओके, सो योर वर्किंग रूल अगेन सेम, द वर्किंग रूल इज यू पुट रिप्लेस साइन 2 टेन एक्स बाई 2 बाई 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स बाई 2 प्लस कॉस एक्स, क्या है फॉर्मूला, 1 माइनस टेन स्क्वायर एक्स बाई 2 डिवाइड बाई 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स बाई 2। ठीक है, अभी क्या होगा, एलसीएम क्या होगा, 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स बाई 2 होगा, ऊपर जाएगा 1 पर जाके क्या होगा, सेक स्क्वायर एक्स बाई 2 हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स बाई 2। थोड़ा सा एडवांस होना है आप लोगों को फास्ट कैलकुलेशन में, एलसीएम लेने के बाद 1 के साथ ये मल्टीप्लाई होगा 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स बाई 2, इसमें क्या होगा 2 टेन एक्स बाई 2 और इसमें क्या होगा 1 माइनस टेन स्क्वायर एक्स बाई 2। ठीक है, ये तो इसके साथ कैंसिल हो जाएगी, 1 प्लस 1 इक्वल टू व्हाट 2, फाइनली इंटीग्रल क्या हो रहा है, इंटीग्रेशन व्हाट sec स्क्वायर एक्स बाई 2 dx, तो 1 प्लस 1 इक्वल टू व्हाट 2, 2 प्लस इधर क्या है 2 tan x बाई 2, 2 tan x, इसमें क्या हो रहा है, हाँ 2 tan x बाई 2, इट इज इजी क्वेश्चन एंड नाउ 2 बार आएगी तो हाफ हो जाएगी, नीचे से लिया कॉमन 2 तो इट बिकम्स व्हाट sec स्क्वायर x बाई 2 dx डिवाइड बाय 1 प्लस टेन एक्स बाई 2। ओके, हियर यू सी इफ यू टेक टेन एक्स बाई 2 इक्वल टू जेड यू आर गेटिंग sec स्क्वायर x बाई 2 और हियर स्क्वायर तो नहीं है इसीलिए मैं टेन एक्स बाई 2 को जेड दिया, इफ यू टेक टेन एक्स बाई 2 देन यू आर गेटिंग sec स्क्वायर x बाई 2, डिराइवेटिव मिल रहा है उसके साथ 1 ऐड करके 1 प्लस टेन एक्स बाई 2 है, दिस इज ए लीनियर टर्म। ओके, इट इज नॉट ए क्वाड्रेटिक, सो दैट्स व्हाई यू कैन टेक होल टर्म एज जेड, सो लेट 1 प्लस टेन एक्स बाई 2 इक्वल टू आर जेड, डिराइवेटिव करें तो क्या होगा हाफ sec स्क्वायर एक्स बाई 2 डी एक्स इज इक्वल टू आर डी जेड एंड फाइनली व्हाट यू विल गेट, 1 का डिराइवेटिव तो 0 है तो sec स्क्वायर एक्स बाई 2 डी एक्स इज इक्वल टू आर डी जेड, यस और नो। तो इसका इंटीग्रल क्या हो रहा है, हाफ इंटीग्रेशन sec स्क्वायर एक्स बाई 2 डी एक्स इज इक्वल टू आर सॉरी यार 2 डी जेड, ओके 2 इंटू डी जेड एंड sec दैट 1 प्लस टेन एक्स बाई 2 इज इक्वल टू आर जेड, 2 टू कैंसल देन इंटीग्रल बिकम्स वर इंटीग्रेशन डी जेड बाई जेड एंड व्हिच इज इक्वल टू आर लॉग मॉडुलस जेड। ओके, एंड प्लस सी ऐड कर सकते हो और इसके बाद आपका फाइनल आंसर होगा लॉग मॉडुलस जेड क्या है, 1 प्लस टेन एक्स बाई 2 प्लस सी। सो दीज आर दी सिंपल क्वेश्चंस, डोंट वरी, जस्ट यू हैव टू नो अबाउट वर्किंग रूल, समटाइम्स व्हाट हैपेंस इसमें 2 कॉन्स्टेंट मल्टीप्लाई हो सकता है, ये अलग हो सकता है तो ये अलग होगा, ये स्क्वायर लीनियर ना हो के स्क्वायर टर्म हो सकता है, स्क्वायर होगा तो आप
क्वाड्रेटिक होगा तो आप सिर्फ 10x by 2 equal to z लेंगे और उस हिसाब से फॉर्मूला में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। सो दिस इज लिटिल ईजियर साइड एंड आई होप यू अंडरस्टैंड। सो थैंक यू माई डियर स्टूडेंट्स, दैट इज आई होप यू अंडरस्टैंड दिस टाइप ऑफ इंटीग्रल आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ऑल द टाइप शुड बी फॉलोड बाई यू। मेनी टाइप्स आर देर, आई एम नॉट डिस्कसिंग ऑल द टाइप एज आई एम वट एवर विद इन NCERT आई एम डिस्कसिंग, एंड बियॉन्ड दिस इफ यू वॉन्ट टू स्टडी मोर देन यू गो थ्रू दिस अदर टेक्स्ट बुक, अदर रेफरेंस बुक, यू विल गेट द आइडिया, ओके। एंड दिस इज द another type of integral I will discuss in the next class, and then I'll complete it, and then I skip to next chapter, that is called integration by partial fraction, okay. So thank you very much. This is the basic things, this is the basic foundation for the integration, okay. So you have to go through this and clear your understanding on this particular type of integral, and very clearly know about its working rule, and if it is so, then there will be no problem, no issues, you can easily understand and you can easily solve the problem. So thank you very much. Thank you.